अस्सलाम वालेकुम। मेरे किचन में मेरे प्यारे व्यूवर्स को मेरा प्यार भरा सलाम। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और आज मैं आप लोग के साथ बहुत अच्छी सी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। चिकन चाउमीन बनाऊँगी जिसकी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। बहुत ही इजी और बहुत ही सिंपल रेसिपी है और बहुत ही जल्दी बन जाएगी। तो जल्दी से रेसिपी को करते हैं स्टार्ट और आ जाते हैं यहाँ मैंने क्या क्या चीज़ें ली हैं मसालों में। सबसे पहले वो मैं आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। तो यहाँ मेरे पास है वाइट पेपर, इसके साथ मेरे पास है लहसुन चॉप किया हुआ और कुटी हुई काली मिर्च, केचप है और इसके साथ मैंने सोया सॉस लिया है, ब्लैक पेपर ली है, चिली सॉस है और चिकन क्यूब है, प्याज स्लाइस में कट किए हुए, लेमन जूस है, कॉर्नफ्लोर लिया है मैंने और इसके साथ मेरे पास है शिमला मिर्च। 3 कलर की मैंने शिमला मिर्च ले ली है, ग्रीन, येलो और रेड। इसके साथ मेरे पास कैबेज है जिसको मैंने बारीक कट कर लिया है और इसके साथ मेरे पास कुटी हुई हरी मिर्चें हैं। कैरेट ली है मैंने, इसको भी बारीक कट कर लिया है। चिकन है मेरे पास यहाँ, इसको भी मैंने स्ट्रिप्स में कट कर लिया है और सारी चीज़ें जो हैं वो मैंने जूलियन कट में की हैं। और इसके साथ यहाँ मेरे पास नूडल्स हैं और इसको मैंने अच्छे से बॉईल कर लिए हैं और थोड़ा सा नमक और ऑयल डाल के इसको मैंने बॉईल कर लिया। तो जल्दी से रेसिपी को स्टार्ट करते हैं और आ जाते हैं यहाँ। सबसे पहले चिकन को मैं मैरिनेट करूँगी तो इसके अंदर ऐड करेंगे वाइट पेपर इसमें मैं ऐड कर रही हूँ 1 टीस्पून। इसके बाद इसमें सॉल्ट ऐड करेंगे अपने टेस्ट के हिसाब से। 1 टीस्पून मैंने इसमें सॉल्ट ऐड कर दिया और इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे चिकन में। और ये मिक्स करने के बाद इसमें मैं ऐड करूँगी कॉर्नफ्लोर। 2 टेबलस्पून मैं इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड करूँगी और कॉर्नफ्लोर ऐड करने के बाद चिकन को बहुत अच्छे से कोट कर लेंगे और उसके बाद फिर मैं चिकन को फ्राई करूँगी। तो यहाँ पे कॉर्नफ्लोर ऐड कर दिया है मैंने, थोड़ा सा इसमें और ऐड किया। उसके बाद इसमें थोड़ी सी ब्लैक पेपर मैंने इसमें ऐड की है, ½ टीस्पून। अब यहाँ पे इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ मैंने पैन ले लिया और इसमें मैंने 3 से 4 टेबलस्पून ऑयल ऐड किया है और इसमें अब चिकन को फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे चिकन जो थी मेरे पास बोनलेस वो मैंने इसमें ऐड कर दी और उसके बाद इसको हल्का सा फ्राई करूँगी। इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। उसके बाद फिर क्या करना है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो यहाँ पे चिकन को अच्छे से फ्राई करेंगे। यहाँ जो मेरी चिकन है वो अच्छे से फ्राई हो चुकी है और डन भी हो गई है। इसका कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। तो अब मैं क्या करूँगी, इसको प्लेट में निकाल लूँगी सारी चिकन को। और यहाँ मैंने प्लेट में सारी चिकन निकाल ली है। इसके साथ अब मैं पैन में दोबारा से मैंने थोड़ा सा ऑयल ऐड किया और ऑयल ऐड करने के बाद इसमें आधी मैंने हाफ़ प्याज ली थी जिसको मैंने स्लाइस में कट कर लिया, वो इसमें ऐड कर दी। और प्याज ऐड करने के बाद इसमें 1 टेबलस्पून मैं ऐड करूँगी लहसुन चॉप किया हुआ। यहाँ मैंने 1 टेबलस्पून इसमें लहसुन ऐड कर दिया और इसको अच्छे से चॉप कर लिया था। ये ऐड करने के बाद इसको थोड़ा सा सौते करेंगे प्याज और लहसुन को। इसके साथ इसमें क्या जाएगा, इसमें ऐड करूँगी मैं कुटी हुई हरी मिर्चें। तो यहाँ पे मैंने 3 से 4 हरी मिर्चें ले ली थी, इनको अच्छे से चॉप कर लिया, वो मैंने इसमें ऐड कर दी। और ये ऐड करने के बाद इसको थोड़ा सा और भूनेंगे और इसके बाद यहाँ पे 3 से 4 मिनट मैंने इसको थोड़ा सा फ्राई किया। और उसके बाद इसमें अब जाएगा चिकन क्यूब्स। अगर आपके पास चिकन क्यूब्स नहीं है तो आप चिकन पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैंने चिकन क्यूब यूज़ किया है और 1
चिकन क्यूब लिया था वो मैंने इसमें ऐड कर दिया। अच्छा, इसके बाद इसमें जाएगी अब वेजिटेबल्स। तो सबसे पहले इसमें मैं कैरेट ऐड करूँगी और ये ऐड करने के बाद इसको अच्छे से थोड़ा सा फ्राई करेंगे इसको इन चीज़ों के साथ। एक गाजर ली थी मैंने और इसको बारीक कट कर लिया और वो मैंने इसमें ऐड कर दी। और इसके बाद शिमला मिर्च मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। तो इसके साथ साथ येलो कलर वाली शिमला मिर्च और जो मैंने रेड ली है वो भी मैं इसमें ऐड कर दूंगी। इसके बाद अच्छे से इसको फ्राई करेंगे थोड़ी सी वेजिटेबल को और इसके बाद फिर मैं इसमें स्पाइस ऐड करूंगी। तो यहाँ पे क्या किया है, यहाँ पे मैंने जो शिमला मिर्च थी मेरे पास सारी वो मैंने सब इसमें ऐड कर दी और ये ऐड करने के बाद इसको थोड़ा सा फ्राई करूँगी। मीडियम फ्लेम पे मैं कर रही हूँ, फ्लेम को स्लो नहीं करना है। और इसके बाद इसमें अब थोड़े से सॉस जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने चिली सॉस ऐड कर दिया, 3 टेबलस्पून इसमें चिली सॉस चला गया। और ये ऐड करने के बाद इसमें ऐड करेंगे सोया सॉस। 1 टीस्पून मैंने इसमें ऐड किया है। मेरे पास डार्क सोया सॉस है तो मैं थोड़ा इसमें कम यूज़ कर रही हूँ। और ये ऐड करने के बाद इसमें ऐड करेंगे केचप भी मेरे पास 3 से 4 टेबलस्पून है, वो मैंने इसमें ऐड कर दी। केचप ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को। और थोड़ी सी अब इसमें मैं स्पाइस ऐड करूँगी। सॉस इसमें जा चुके हैं और अब मैं इसमें ऐड करने जा रही हूँ ब्लैक पेपर। 1 टेबलस्पून मैंने इसमें ब्लैक पेपर ऐड कर दी और 1 टेबलस्पून इसमें मैंने कुटी हुई लाल मिर्च ऐड की है। और वाइट पेपर भी मैं इसमें 1 टीस्पून ऐड कर रही हूँ। ये ऐड कर दिया, अच्छे से इन चीज़ों को मिक्स करेंगे जल्दी जल्दी। और इसके बाद जो मैंने चिकन फ्राई करके रखी थी अब वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। बस ज़्यादा कुक नहीं करेंगे, जल्दी जल्दी इसको मिक्स करेंगे और चीज़ें ऐड करके बस मैं इसको फ्लेम को ऑफ़ कर दूँगी। जो हमारी चाउमीन है वो बिल्कुल डन है। तो यहाँ पे मैंने चिकन इसमें ऐड की, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और मिक्स कर लेने के बाद यहाँ पे अब मैं लास्ट में इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा सॉल्ट। 1/2 टीस्पून मैंने इसमें सॉल्ट ऐड किया है। सॉल्ट अपने टेस्ट के हिसाब से रखने हैं क्योंकि सॉसेस में भी सॉल्ट होता है और इस वजह से ज़्यादा ना हो जाए। तो यहाँ पे अब मैं एंड में यहाँ पे मैं क्या ऐड करने जा रही हूँ, नूडल्स जो मैंने बॉईल करके रखे हुए थे थोड़ा थोड़ा इसमें करके ऐड करूँगी और इसको मिक्स करती जाऊँगी अच्छे से। एक साथ में नहीं डाल रही, थोड़ा थोड़ा डाल रही हूँ और मिक्स करती जा रही हूँ ताकि ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाए। तो यहाँ पे मैं जितनी भी नूडल्स थी वो मैंने सारी इसमें ऐड कर दी और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स कर लेने के बाद यहाँ पे अब मैं एंड में इसमें कैबिज डालूँगी और फ्लेम को मैंने बिल्कुल ऑफ़ कर दिया है। और यहाँ कैबिज डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो हमारी वेजिटेबल्स हैं वो उनका कलर चेंज ना हो जाए और वो बिल्कुल खिली खिली नहीं रहती हैं अगर इसको ज़्यादा पका लें। तो यहाँ पे अब मैंने क्या किया है, फ्लेम मेरा बिल्कुल ऑफ़ हो चुका है और इसको मैं मिक्स करूँगी। और मिक्स कर लेने के बाद इसको मैं अब डिश आउट करके इसकी फ़ाइनल लुक दिखाऊँगी। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा इसमें लेमन जूस ऐड किया, 2 टेबलस्पून मैंने इसमें लेमन जूस ऐड कर दिया। इसको फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा स्पाइस मैं इसमें और बढ़ा रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने कुटी हुई लाल मिर्च इसमें 1/2 टीस्पून और ऐड की है। ये ऑप्शनल है, अगर आप ऐड करना चाहती हैं तो करें, नहीं तो इसको स्किप कर दें। तो यहाँ पे इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स कर लेने के बाद मैं इसकी फ़ाइनल लुक आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। तो ये है चिकन चाउमीन की फ़ाइनल लुक। बहुत ही इजी और बहुत ही सिंपल रेसिपी है। आई होप कि आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। रेसिपी अच्छी लगी शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। जो मेरे चैनल पर नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। खिलाइए अपने प्यारों को, दोस्तों को, रखिए अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल।
और इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। मिलूँगी एक और बहुत अच्छी सी रेसिपी के साथ। दुआओं में मुझे रखिए याद।